अस्सलामुअलैकुम गाइस, दिस इज उमैर हियर फ्रॉम bytescricket.com। सो गाइस, आज हमने Ryzen 9 5950X के साथ बिल्ड तैयार की है जो कि 16 कोर 32 थ्रेड के साथ आता है और ग्राफिक कार्ड हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है RTX 3080 10 GB। ये जो पूरी बिल्ड है ये बनी है 4 लाख रुपीस में। मैं आपको स्पेक्स बताऊंगा और कोशिश करूंगा कि आपको मैं प्राइसेस भी साथ साथ बताऊंगा। सबसे पहले हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है Ryzen 9 5950X जिसकी रिटेल है 1,05,000 रुपीज़। ज़ाहिर है बिल्ड में इसकी प्राइस जो है ना वो कम हो जाएगी अराउंड 97-98,000 तक। मदरबोर्ड हमने यहाँ पर यूज़ किया है गीगाबाइट का B550 गेमिंग XV2 मदरबोर्ड है जो कॉस्ट करता है अराउंड 46,000 रुपीज़ का। रैम हमने यहाँ पर इस्तेमाल की है XPG की, आती है D35 3600 मेगाहर्ट्ज़ 32 GB रैम है ये कॉस्ट करती है 24,000 रुपीज़ की। NVMe हमने इस्तेमाल की है ए डाटा की 512 GB जो कि 9500 की आती है। कूलर जो है हमने यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कूलर हमने इस्तेमाल किया है कूलर मास्टर का 360L वाइड में ये लिक्विड कूलर इस्तेमाल किया है जिसकी जो कॉस्टिंग है वो 27,500 रुपीज़। साथ में हमने यहाँ पर SSD भी इस्तेमाल किया है, हार्ड ड्राइव 2 TB की भी इस्तेमाल की है। रिस्पेक्टिवली जो कॉस्ट ये करती है 8500 और 9,000 रुपीज़, ठीक है। पावर सप्लाई जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जो कि हमने इस्तेमाल किया है आठ DA850R सिल्वर स्टोन 850 वॉट 80 प्लस गोल्ड पावर सप्लाई जो कि हमने इस्तेमाल किया है जिसकी रिटेल प्राइस 33,000 रुपीज़ है। ग्राफिक कार्ड हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है RTX 3080 Zotac ट्रिनिटी ग्राफिक कार्ड है। ये ट्रिपल फैन में ये कार्ड आता है, ये कार्ड यूज़ में है। 1,30,000 रुपीज़ इसकी जो है रिटेल प्राइस है। केसिंग जो है हमने इस्तेमाल किया है डार्क फैश का है DK413 केस है। बड़े ही माशाल्लाह एलिगेंट केस है। 360 कूलर सपोर्टेड है। आप लोग देख सकते हैं कि माशाल्लाह बहुत एलिगेंट लग रहा है। इट कम्स विद 4 RGB फैंस, 3 फ्रंट में है, एक बैक पे है, टॉप पे हमने 360 लगा लिया है। ये इस केसिंग की जो रिटेल प्राइस है वो है 16,500 रुपीज़। ये जो पूरी बिल्ड है ये 400 लाख के बजट में बनी है। इस बिल्ड का प्योरली मकसद प्रोडक्टिविटी के काम है। सॉफ्टवेयर हाउस है बेसिकली, इनका काम एडिटिंग रेंडरिंग से हवाले से है। इनका जो है मेरे बड़े पुराने क्लाइंट है माशाल्लाह से, मैं कोशिश करूंगा कि इनको टैग भी कर दूं। ये जो बिल्ड है 4 लाख की बनी है और ये अभी हमने शिप करवाना है। मजे की बात है कि ये है भी हमारा ऑनलाइन ऑर्डर। तो प्राइसेस जो है काफी इसमें रीजनेबल लगी हैं और ये 20 एक बिल्ड है। ये 16 कोर के साथ आता है, 16 कोर 32 थ्रेड के साथ। आई नो ये AM4 के साथ है बट इनका काम जो है ज़्यादातर कोर बेस ज़्यादा काम है, ठीक है। बड़ी अच्छी माशाल्लाह ये बिल्ड बनी है। तो अगर आपने भी हमें रब्ता करना हो तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 0321463922। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। और थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।